मैम, गुड मॉर्निंग। थोड़ा रुक जाना, गेट के पास उधर रुक जाना। आपको चाहिए ग्रीन ग्रीन। अभी कैसा है उर्वशी जी आपका जी? हाँ सर्दी थोड़ा सा ठीक, जैसे आपका वैसे मेरा। मैम इधर रुक जाओ ना, एक मिनट फोटो हो जाएगा अच्छे से। लेना मुझे ले लो आप। मैम फोटो चाहिए आपके साथ। अगली बार मिलेंगे तो 200 में